बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी ज़ुबान में रखे। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मेरी इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। सो यार आज जो है ना, ये आपको ये जगह देख के कुछ याद तो आ गया होगा कि फाइनली आज जो है ना मैं डेयरी फार्म पे आ चुका हूँ। और जो है ना अभी जो है ना डेयरी फार्म के अंदर काफ़ी ज़्यादा गुड न्यूज़ आई है, जैसे जो कि अभी मैं आपको बताता हूँ लेकिन जाके दिखाऊंगा। अभी जो 2 मुर्गियां हमने पाड़े पे बैठाई हुई हैं, एक रैबिट्स के बेबी भी आ चुके हैं, बकरा भी आ चुका है, ब्राउनी के बच्चे भी दे दिए और हमने उनका नाम भी रख दिया है। मैंने आपसे कहा था कि जेंडर गैस करें लेकिन कमेंट हाफ थे, लेकिन मैं आपको जेंडर जो है ना बता देता हूँ। मेल और फीमेल है, एक बकरा एक बकरी। और जो बकरे का नाम है वो माइलो है और जो बकरी का नाम है वो है मिली। और आप लोग ने बताना कमेंट में कि नाम अच्छे हैं या फिर नहीं। और जो बकरा है ना वो सिर्फ कुछ ही दिनों का मेहमान है, वो हम सिर्फ बकरे के लिए लाए थे। सो बकरा जो है ना चला जाएगा थोड़े दिनों तक। सो अभी जो है ना अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं। सो यार अब जो है ना तकरीबन हमारे पास जितनी भी मुर्गी है ना, सारी की सारी मुर्गियां जो है ना मतलब सारी की सारी मुर्गियां जो है ना अंडे दे रही हैं। सो अभी भी जो है ना एक मुर्गी वहां पे अभी भी जो है ना ग्रे मुर्गी बैठी हुई है, देखते हैं इसने अंडा दिया या फिर नहीं। और ये तो पा रहा है अली जरा। सो गाइस अंडा जो है ना इसके नीचे नहीं है। और एक मुर्गी यहाँ पर भी है, इसने जो है यहाँ पे जो है ना अंडा है। और ये अंडा जो है ना हम उठा लेते हैं। और तकरीबन हमारे पास जो जितनी भी मुर्गियाँ सारी के सारी अंडे दे रही हैं। यहाँ पे भी कोई मुर्गी नहीं है। तो ये जो है ना मेरे हाथ में एक अंडा आ चुका है, इसको जो है ना वहाँ पे रख दिया। कितनी ज़्यादा मुर्गियाँ जो है ना माशाल्लाह अंडे दे रही हैं और सारे अंडे जो है ना मैं एक जगह पर इकट्ठे करी जा रहे हैं। तो यार फाइनली 2 अंडे जो है ना हो चुके हैं। और वहाँ टोकरी में कोई भी अंडा नहीं है। कल जो है ना हमने जाली भी लगा दी थी, मैं आपको ज़रा दूर से दिखाता हूँ। ये वाली जाली भी लगा दी थी क्योंकि मुर्गे जो है ना दोपहर को यहाँ पे बंद है और रात के जो है ना मुर्गे वहाँ बांस वगैरह पर बैठ जाते हैं। यार पहली गुड न्यूज़ तो ये रही कि हमने ये वाली मुर्गी जो है ना अंडों पर बैठा दिया। ये देखें वो मुर्गी बैठी हुई। यार दूसरी गुड न्यूज़ जो है ना ये रही। दूसरी गुड न्यूज़ भी है कि हमने मुर्गी जो है ना अंडों में बिठाई। पहली गुड न्यूज़ मुर्गी अंडों पर बिठाई और ये दूसरी गुड न्यूज़। अब आ जाते हैं तीसरी गुड न्यूज़ की तरफ। यार तीसरी गुड न्यूज़ जो है ना वो ये रही। ये वाला बकरा है जो कि हम लाए हैं और ये जो है ना थोड़े दिनों का ही मेहमान है। और मैं आराम से इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि वो रैबिट का बच्चा निकला, वो भी अभी आपको दिखाते हैं। और ये जो है ना थोड़े दिन तक चला जाएगा। अभी आपको ना रैबिट बेबी दिखाते हैं। यार वो देखें वो रैबिट का बच्चा आया हुआ है। चौथी गुड न्यूज़। तो यार टोटल 4 रैबिट्स बेबी हैं, जिनमें से भी एक बाहर निकला, आगे 2 निकले था, अब एक अंदर चला गया और एक जो है बाहर था। और ये रही इनकी माँ। और ये जो है ना दरेक भी जो है ना हमारी काफ़ी ज़्यादा जो है ना इसके ऊपर पत्ते आ चुके हैं। ये देखें माशाल्लाह। और ये इस पे जो है ना अभी थोड़े ही हैं, इस पे भी जो है ना आ जाएंगे पत्ते थोड़े दिनों तक। सो बाकी ये जो है ना फुल भर चुके हैं और प्यारी भी काफ़ी ज़्यादा लग रही है। और आज आसमान पर ना मौसम जो है ना माशाल्लाह बहुत ज़्यादा खूबसूरत हुआ है। ये देखें हर तरफ जो है ना बादल ही बादल छाए हुए हैं। और पहले धूप निकली थी बट अब जो है ना थोड़ी बंद हो चुकी है। तो ये रही हमारी स्नो। ये रहा हमारा शेरू। शेरू भी जो है ना माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो चुका है। हाय शेरू, ये देखो शेरू, ये माशाल्लाह बहुत ज़्यादा बड़ा हो चुका है। खैर अभी जो है ना हमने इन्हें पट्टे वगैरह डाले। और ये बकरा जो है ना काफ़ी टकरू है। ओहो ओहो हो। थोड़ी खुरली इसके पास कर देते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा टकरू बाज है। तो खैर अब आते हैं हम आई थिंक सो 5वीं गुड न्यूज़ पर। और 5वीं गुड न्यूज़ जो है ना माशाल्लाह रुके 1 2 3 हाँ 5वीं गुड न्यूज़ हमारी ये है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2 हमारी फीमेल ने बच्चे दे दिए हैं। ये देखें ये देखिए ये रही हमारी 5वीं गुड न्यूज़, जिनमें से ये जो वाइट है ना ये रही फीमेल और ये जो ब्राउन वाला है ना ये रहा मेल। और ये जो वाइट वाली है ना इसका नाम है मिली। ये जो ब्राउन वाला है इसका नाम है माइलो और ये जो वाइट वाली है इसका नाम है मिली। और आप लोगों ने बताना है कि आप लोगों को ये जो नाम है हमारी बकरियों के, ये जो हमारी 2 बकरियां इनके जो नाम है ये आपको कैसे लगे। हम इनको इसलिए बंद करते हैं क्योंकि ये जो है ना बकरी का सारा दूध पी जाते हैं। तो दोपहर को जो है ना हम रैबिट हाउस में बंद करते हैं वहाँ पे। और अब जो है ना थोड़ा मौसम ठंडा हो चुका है तो अभी जो है ना हमने इनको यहाँ पे बंद किया हुआ है।
और बाकी बकरे वगैरह जो है ना रात को अंदर बनते हैं। कपड़े हमने सारे के सारे उतार दिए और यहाँ पे जो है ना हमने थोड़ा छाँवों का इंतज़ाम कर दिया। वहाँ से शेड फटा था तो कपड़ा फटा था, हमने क्लीन बिछा दिया, लेकिन यहाँ पे भी जो है ना कोई इंतज़ाम जो है ना हमें करना पड़ेगा। यहाँ पे बाकी सारे का सारा शेड जो है ना साफ़ है। और वहाँ पे जो है ना ये देखें चादर वगैरह हमने लगा दिया और यहाँ से जो है ना हमें शेड को जो है ना आराम आराम से मतलब ठहर ठहर के थोड़ा अच्छे अंदाज में सेट करवाना पड़ेगा। ये बकरा बहुत ज़्यादा मारता भी है। मेरे पीछे पड़ जाता। ये देखा आपने इसकी जंप, देखा ये देखना भी इसकी जंप। तो अली तो जो है ना अभी रैबिट हाउस में गया हुआ, कह रहा कि मैंने रैबिट पकड़ने हैं। तो बाकी यहाँ पे खैर अभी जो है ना सब भैंसे वगैरह जो है ना यहाँ पे पट्ठे वगैरह खा रही। मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। देखिए इसके आगे भी जो है ना पट्ठे पड़े हुए हैं। इसने जो है ना पट्ठे खा लिए हैं अपने। मुर्गियाँ सारी की सारी हमारी खुली हुई हैं। कट्टियाँ वगैरह जो है यहाँ पे बंधी हुई हैं, क्योंकि वो जो वहाँ पे खुली थी उसका हमने तो ये बना लिया है स्टैंड। बाकी आप लोगों ने कमेंट में हमें बताना है। यहाँ से लाइट ऑन कर लेते हैं। आप लोगों ने कमेंट में बताना है कि आप लोगों को हमारी माइलो और मिली जो है ना वो कैसी लगी। माइलो और मिली कैसी लगी। और तकरीबन इन्हें 1 से 2 हफ्ते हो चुके हैं। ये देखिए अली अभी इन्होंने पत्ते खिला रहे हैं। तकरीबन इन्हें 1 से 2 हफ्ते हो चुके हैं आए हुए। और 1 से 2 हफ्ते हो चुके तकरीबन आए हुए। और ये जब आए थे तो इनके पाँव जो है ना बिल्कुल ये देखे सही हो चुके हैं, बल्कि तब भी सही थे। लेकिन जो हमारा शेरू है ना उसके ज़रा 2-3 तकरीबन 3-4 यहाँ हफ्ता जो है ना रहे थे पाँव खराब, ऐसे टक्कर मारता है। खैर हमारे पास बकरा जी जो है ना कुछ दिनों का ये चला जाएगा। फर्स्ट गुड न्यूज़। सेकंड गुड न्यूज़ वो ये देखा कैसे ये टकरे मारता है। थर्ड गुड न्यूज़ जो है ना रैबिट के बेबीज़। और फोर्थ गुड न्यूज़ जो है ना वहाँ पे चल के दिखाते हैं। फोर्थ गुड न्यूज़ जो है ना ये है, मुर्गे ने भी जो है ना परों के अंदर सर दिया हुआ। वैसे भी काफ़ी ज़्यादा जो है ना मेरे ख्याल से सर्दी लग रही। अंडे भी हैं इसके नीचे। पांचवी गुड न्यूज़ जो है ना वहाँ पे हमने मुर्गी बिठाई हुई है। उस मुर्गी को हमने इसलिए बिठाया क्योंकि वो ना पाड़ा ही नहीं थी छोड़ी। तो उस मुर्गी को हमने इसलिए बिठाया क्योंकि वो पाड़ा ही नहीं थी छोड़ी। तो फिर हमने सोचा कि उसके नीचे जो है ना हम अंडे रख देते हैं। अब जो है ना हमारी 2 मुर्गियों के अंदर जो है ना हमने 2 मुर्गियों के नीचे अंडे रखे हुए हैं। अभी तो खैर रस्सी छोटी है ना, वरना इसका पट्टा खुलता है ना तो बड़ी ऊपर जोर जोर की जो है ना टकरे मारता है। तो शेरू को देखें। अली ना करो। खैर बाकी ये वाली दरेक पर भी पत्ते आ चुके हैं, उधर भी और यहाँ पे भी। बाकी अभी जो है ना मौसम काफ़ी ज़्यादा, बादल जो है ना पहले से भी ज़्यादा आ चुके हैं। वो देखें वहाँ से शुरू हो के तो ये सारे के सारे जो है ना ये बादल ही बादल यहाँ पे जो है ना छाए हुए हैं। और तकरीबन हमारी 2 भैंसें बाहर बन चुके हैं। वो मैं आपको बाहर जाके भी दिखाता हूँ। यार एक ये वाली भैंस बाहर आ चुकी है, कि हमारी छोटी आ चुकी है। सिर्फ ये वाली 2 मुर्गियाँ अंडे नहीं दे रही, ये ब्लैक और ब्राउन। बाकी सारी की सारी मुर्गियाँ जो है ना हमारे अंडे दे रही हैं। बाकी कल परसों हाँ वहाँ पे ना एक काइट आई है और यहाँ पे सब बच्चे भागते हुए गए हैं। वो सिर्फ उस काइट को पकड़ने हैं, पता नहीं वो किसके मुकद्दर में है। एवं 70-80 बंदे जो है ना काइट्स को पकड़ने जाते हैं, जिनमें से सिर्फ जो है ना एक के हाथ जो है ना बस काइट लगती है और बाकी जो है ना बस ऐसे ही जो है उनका मुंह देखते रहते हैं। खैर बाकी कल परसों जो है ना हमारे डेयरी फार्म पे एक मुर्गा भी आया था, उसकी फ़ोटो मैं यहाँ पे लगा देता हूँ।
ये वाला जो है ना मुर्गा हमारे डेयरी फार्म पे आया था। सो बाकी ये जो है ना किसी का भाग के आया था। सो हमने ये जो है ना जिनका है था वो जो है ना आके ले लें। और ये वाला ये रहा वो मुर्गा। और बाकी आज का व्लॉग यहीं तक था। आज के व्लॉग को करेंगे यहीं पे खत्म। मुझे देखिएगा अपनी दुआ में याद। अगले व्लॉग तक के लिए मुझे दीजिएगा इजाज़त। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और आप लोगों ने कमेंट में बताने कि आपको हमारी 500 की 500 गुड न्यूज़ जो है ना वो कैसी लगी हैं। और बाकी अभी इनका भी डेरा जो है ना खुला ही हुआ है। सो वहाँ पे भी जो है ना थोड़ी सी वो देखें शीप बंधी हुई है, गायें। और ये जो है ना शीप गाय का बच्चा। और वो आगे जो है ना पकड़ लिया है। तो यार काइट जो है ना अभी किसी ने पकड़ लिया है। तो काइट जो है ना हम जाके देखते हैं। लेकिन आज आप लोगों ने कमेंट में बताना कि मौसम कैसे है। मौसम जो है ना दोपहर का ऐसा ही बना, पकड़ ली है, नहीं लगी इसके आज। सो खैर मौसम जो है ना आज काफ़ी ज़्यादा प्यारा है। तकरीबन 12-1 बजे तक धूप है। उसके बाद जो है ना सारे का सारा मौसम ऐसा हो चुका है। और बाकी हमने कमेंट में बताना कि आपको सारी गुड न्यूज़ कैसी लगी। और बाकी लाइक सब्सक्राइब शेयर लाजमी करें। और सिर्फ 80-70 सब्सक्राइबर आ चुके हैं 200 में। तो जल्दी से करें ताकि हम फिर 300 का टारगेट आपको दें। बाय।